الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودح الأرض بمشيته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وقال سبحانه تبارك وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الله سبحانه تبارك وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم معزز ومحترم علماء کرام اور میرے عزیز بزرگوں اور ساتھیوں اور پردہ نشین میری محترم دینی ماں بہنوں گھڑی میں 11 بج چکے ہیں انشاءاللہ مختصر بات کر کے جلدی سے انشاءاللہ آپ حضرات کو فارغ کر دیا جائے گا یہ ہمارا مدرسہ دار ارقم کا جو جلسہ ہے یہ مدرسے کے جو جلسے ہوتے ہیں یہ جلسہ بچوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہیں اور ہمارے مدرسین حضرات کی دن اور رات کی جو محنت ہوتی ہیں جو تڑپ ہوتی ہیں یہ امت کے سامنے آتی ہیں یہ ہمارے مدارس کے چھوٹے چھوٹے طلبہ نے ہمارے سامنے جو پروگرام پیش کیے الحمدللہ قابل تحسین ہیں بلکہ قابل تقلید بھی ہیں بہترین انداز میں اپنی معصوم معصوم زبانوں سے بڑی بڑی باتیں بچوں نے کہی ہیں نظم کی شکل میں تقریر کی شکل میں مکالمہ کی شکل میں بڑے اچھے انداز سے انجمن کے چھوٹے چھوٹے پھولوں نے اپنی معصوم زبانوں کے ذریعے ہمارے سامنے بڑی بڑی قیمتی باتیں پیش کی ہیں اگرچہ انہوں نے بہت سی باتیں رٹ کر کہی ہیں اساتذہ نے ان کو رٹایا بچوں نے زبان پر رٹا لیکن سننے والوں کے لیے تو ایک ایک بات بہت بڑی حیرت انگیز باتیں تھیں بس اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اور آپ کے دلوں کو بدل دے اصل دلوں کے اندر بات کا آنا ضروری ہے فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ انسان کے بدن میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے ان فی الجسد لمضغہ فان صلحت صلح الجسد کلو جب وہ گوشت کا لوتھڑا صحیح سالم ہوتا ہے تو پوری باڈی صحیح سالم ہوتی ہے وان فسدت فسد الجسد کلو جب وہ گوشت کا لوتھڑا خراب ہو جاتا ہے تو پوری باڈی خراب ہو جاتی ہے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مخاطب کر کے فرمایا الا وہی القلب اے میری امت وہ انسان کا دل ہے جب دل بدل جاتے ہیں تو انسانوں کی زندگیاں بدل جاتی ہیں یہ ہماری مدارس اسلامیہ اور مکاتب قرآنیہ اور جتنے بھی دنیا میں جامعات ہیں یہ بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرماوے مدارس اسلامیہ مکاتب قرآنیہ کے پیچھے ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگوں نے بڑی بڑی محنتیں کی ہیں حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ کی علیہ بانی تبلیغ نے سب سے پہلے میوات میں دعوت کے کام کو شروع کرنے کے پہلے بلکہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے پہلے بھی ان کے والد محترم نے میوات کے علاقے میں مکاتب کی جال بچھائی تھی اب مکاتب کی جال کے بچھانے کے بعد امت کے دل میں اہل علم کی قدر کیسے آوے مدارس کی قدر کیسے آوے مکاتب کی قدر کیسے آوے اور دین کی طلب اور دین کی فکر کیسے بیدار ہو اس لیے حضرت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کام کو الہام فرمایا تاکہ لوگ اپنے بچوں کو مدارس میں پڑھاویں اور ان کے دل میں اہل علم کی اہل ذکر کی قدر ہو اللہ کے راستے میں نکلنے والے ساتھی ان کی زندگیوں میں فضائل تو آتے ہیں نماز کا شوق تو آتا ہے عمل کا شوق تو آتا ہے لیکن صحیح تربیت کے نہ ہونے کی وجہ سے
दिल में अहले इल्म की नाकदरी आती है। ये बहुत बड़ी हमारी बीमारी है कि जितना हमारा वक्त अल्लाह के रास्ते में लगता रहे, हमारे दिल में अहले इल्म की, अहले ज़िक्र की, हमारे बुज़ुर्गों के दिल में कदर आती रहे। ये मदारिस इस्लामिया न होते और ये मकातिब कुरानिया न होते तो हिंदुस्तान की हालत बड़ी अजीब ख़राब होती। दुनिया में बड़ी तादाद में लोग मुर्तद होते रहते। मकातिब में बच्चों पर मुस्तकिल अकायद की बड़ी मेहनत हो रही है। जम्बूसर की खानका में हदमना इब्राहिम साहब देवला दामत बरकातुल आलिया ने एक मरतबा साले गुज़स्ता फरमाया, अब मुझे मुसलमानों के माशरे की फसाद की फ़िक्र नहीं है, अब तो मुसलमानों के बच्चों के अकायद की फ़िक्र है। फिर हजरत ने बताया, जितनी मकातिब की जाले बिछाई जाएगी इतने मुसलमानों के बच्चों के अकायद मजबूत होंगे। बात ख़त्म होने के बाद एक ऐसे मुल्क के साथी जम्बूसर की खानका में तशरीफ़ फरमाते जो पूरा मुल्क अरबी मुल्क है, पूरा मुल्क अरबी मुल्क है और अरबी मुल्क के वो बाशिंदे थे, पढ़ाते थे। फरमा हजरत, आपने जो बात फरमाई हमारे मुल्क में आ चुकी है कि हमारी चौथी क्लास का बच्चा खड़े होकर यूँ कह रहा है कि जन्नत जहन्नम कोई चीज़ नहीं, अल्लाह तबारक व तआला कोई नहीं है, कि तुम 1400 साल से हमारे सामने जन्नत के तस्करे खोलते हो, जहन्नम के तस्करे खोलते हो, न जन्नत है न जहन्नम है न अल्लाह तबारक व तआला कोई ज़ात है। आदमी छोटे छोटे बच्चों की ज़बान पर अकायद के बारे में उनके ये हालात हैं कि जन्नत जहन्नम का इनकार कर रहे हैं। ये मकातिब में सबसे पहले अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, ये दूसरा कलमा, ये हमारा अकीदा है कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई माबूद नहीं है। व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के बंदे भी हैं और अल्लाह तबारक व तआला के रसूल हैं। एक कलमे के ज़रिए मदारिस के अंदर बच्चों के अकायद को मजबूत किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह सरजमीन मांगरोल में जगह जगह पर मकातिब का जाल बिछा हुआ है। हमारे बुज़ुर्गों में एक बुज़ुर्ग हैं हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह की अलैह, बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं कि जिनके खुलाफा हज़रत मौलाना कासिम साहब नानोतवी रहमतुल्लाह की अलैह, मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह की अलैह, मुजद्दिद मिल्लत हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह की अलैह, जो असातीन उलूम व नबूवत है, हमारे सरों के ताज हैं कि जिनका जिक्र खैर करते करते हमारी ज़बानों पर शीरीनी, हमारी ज़बानें मीठी हो जाती हैं। हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह का एक मलफूज किताब में पढ़ने में आया। हाजी साहब फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझसे दीन के बड़े बड़े काम लिए, अल्लाह ने मुझसे दीन के बड़े बड़े काम लिए, मुझे हर अमल पर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह तआला मेरी मग़फ़िरत कर देगा, अल्लाह तआला मुझे माफ़ कर देगा, लेकिन एक अमल पर मुझे अल्लाह तबारक व तआला से बड़ी उम्मीद है कि यकीनन अल्लाह तबारक व तआला मेरे गुनाहों को माफ़ करेगा और मेरा यह अमल जन्नत में रफ़ दर्जात का ज़रिया बनेगा। तो उनके खुलफा ने, शागिर्दों ने कहा, हजरत वो कौन सा अमल है कि जिस अमल पर आप इतनी यकीन के साथ ये बात बोल रहे हैं कि परवरदिगार आलम मेरी इस अमल को कबूल करके मेरा ये अमल रफ़ दर्जात का भी ज़रिया बनेगा और मेरी गुनाहों की मगफिरत का ज़रिया बनेगा। तो हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की अली रहमा ने फरमाया कि मैंने हिंदुस्तान में जो मैंने मकातिब की जाल बिछाई है, जगह जगह पर मदारिस मैंने कायम किए हैं और जगह जगह पर जो मैंने मकातिब का निज़ाम चलाया है कि मुसलमानों के बच्चों की ज़बान पर कलीमा है, मुसलमानों के बच्चों की ज़बान पर अल्लाह तबारक व तआला का नाम है, अल्लाह का कुरान पढ़ते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की बातें अपनी मासूम ज़बानों से याद करते हैं, इस अमल पर मुझे उम्मीद है कि परवरदिगार आलम ये मेरा ये अमल नजात का आखिरत में ज़रिया बनेगा। इसलिए मेरे भाइयों, इन हमारे उलमा को, हमारे हुफ्फाज़े किराम को और इस मदारिस को हम बहुत बड़ी नियामत समझे। बल्कि मुआरिफुल कुरान लिखने वाले हज़रत मौलाना इदरीस साहब कांदलवी रहमतुल्लाह की अलैह, जो दूसरी मुआरिफुल कुरान के मुसन्निफ़ लिखने वाले, फरमाते हैं उलमाए किराम का इस ज़माने के अंदर वजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के मौजिज़ात में से एक मौजिज़ा है। उलमा का वजूद कि अगर दुनिया में अगर उलमा की जमातें मौजूद हैं तो हमारे शहर में जहाँ जहाँ भी फितने जन्म लेंगे तो फितनों के ख़त्म करने का और फितनों का सद्देबा भी हमारी उलमा की टीम करेगी। अभी मैं सूरत में गया था अभी 2 हफ्ते पहले, तो सूरत में देखा जगह जगह पर
शकील बिन हनीफ की जमातों की जमातें बनी हैं। हमारे दावत के काम करने वाले साथी जिनके चार माह लगे हैं, जिनके चिल्ले लगे हैं, लेकिन अकाइद पर मेहनत नहीं की, हालांकि तबलीग में सबसे पहले ईमान को सिखाया जाता है, उनकी तौहीद को ठीक की जाती है, लेकिन सही तरबियत न होने के नतीजे में उनकी जालों में फंसकर खुद तो बन चुके हैं शकील बिन हनीफ के बातों में आकर आज उसके दाई बन चुके हैं। और संडे के दिन, इतवार के दिन मुझे बताया, ये कोने में देखो वो चार वही हैं, इस कोने में देखो चार वही हैं, जगह जगह पर चेहरे में दाढ़ी भी हैं, उनके पायजामे भी ऊंचे हैं, बिल्कुल जिंदगी सुन्नत के मुताबिक है, लेकिन सबसे बड़ा मसला अकीदे का है। हमारा अकीदा है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम क़ुर्ब क़यामत में तशरीफ लाएंगे। अलामत क़यामत में जिस तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दुनिया में आना है और आसमानों से दोबारा आना है, इस तरीके पर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का आना है, लेकिन अकीदा बदल गया कि शकील बिन हनीफ उस वक्त का इमाम मेहदी है। हमारे उलमा की जिम्मेदारी है कि हम बच्चों के अकाइद को ठीक करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जब भी मौका मिलता था आप सहाबा किराम के अकीदे को ठीक करने की कोशिश करते थे। एक बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रास्ते में सहाबा के साथ जा रहे थे और अचानक बारिश हुई, रात के वक्त में बारिश हुई। आपने फजर की नमाज के बाद सहाबा किराम को फरमाया कि आज बारिश होने की वजह से बहुत से लोग तो मुर्तद हो गए और बहुत से लोग ईमान लाए। तो सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम कौन लोग ईमान लाए और कौन लोग मुर्तद हुए? तो फरमाया जिन लोगों ने यूं कहा कि फूला सितारे की वजह से बारिश हुई है, इनका ईमान उनके दिलों से निकल चुका है, और जिन लोगों ने यूं कहा कि बारिश तो अल्लाह तबारक व तआला ही देता है, उनके दिल में ईमान मजबूत बन रहा है और उनके ईमान में ज्यादती हो रही है। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के बेटे इब्राहिम का इंतकाल हुआ। अल्लाह के नबी का बेटा इब्राहिम जो मारिया क़िबतिया से पैदा हुआ था, और इंतकाल के वक्त अल्लाह के नबी के आंखों में टप टप आंसू गिरे और आपने कहा या इब्राहिम इन नबी फिराकी का लमहजुनून, ए इब्राहिम तेरी जुदाई पर मुझे रोना आ रहा है। इस वक्त सूरज ग्रहण हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने फौरन सहाबाए किराम को मुतवज्जे किया कि सूरज और चांद ये अल्लाह तबारक व तआला की दोनों बड़ी बड़ी निशानियां हैं। उन लोगों का अकीदा था कि सूरज ग्रहण किसी बड़े इंसान की पैदाइश की बुनियाद पर होता है और किसी बड़े इंसान की मौत की वजह से होता है। तो अल्लाह के नबी के बेटे इब्राहिम का इंतकाल भी हुआ था, तो आपने अकीदे को ठीक किया कि सूरज ग्रहण का ताल्लुक न किसी की पैदाइश से है, न किसी की मौत से है, बल्कि तो अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में से है। इसलिए ये मकातिब और मदारिस बहुत बड़ी अल्लाह तबारक व तआला की नियामत है। शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह जब माल्टा की जेल में गए और जब उनको माल्टा की जेल से रहा किया गया और बम्बई के साहिल पर जब उतरे हैं, बड़े बड़े उलमा और कौम के बड़े बड़े दानिश्वर उनके इस्तकबाल में आए। हजरत जैसे कि साहिल पर उतरे तो पूरे मजमे से खिताब करके दो बातें फरमाईं। ए फरमाया ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के उम्मतियों, मैंने जेल की कोठड़ी में दो बातें सीखी है, मैंने जेल की कोठड़ी में दो बातें सीखी हैं। अगर उम्मत ये चाहती है कि दुनिया के अंदर भी नजात हो और आखिरत के अंदर भी नजात हो और हमारी मंजिल आसानी के साथ पूरी हो जावे और मंजिल तक पहुंच सके, तो मैं जेल की कोठड़ी में मैंने दो सबक सीखे हैं। अहले इल्म जानते हैं कौन सी बातें फरमाई। पहली बात फरमाई उम्मत का आपस में इत्तेहाद पैदा हो जाए। अभी मुकालमे में एक बच्चे ने कहा माशाल्लाह बेहतरीन मांगरोल की तारीख हमारे सामने आई, थोड़ा आवाज कम करो, मांगरोल की तारीख हमारे सामने आई और बच्चे ने मांगरोल की खूबियां बताई। हमारी खूबियां हैं इस शहर के उलमा में तवाजु हैं, यहाँ के लोगों में सखावत हैं, यहाँ के लोगों में ज़ियाफ़त हैं, यहाँ के लोगों में खर्च करने का जज्बा है, मेहमानों का बड़ा इकराम करते हैं। लेकिन कुछ छोटी छोटी बुरी बुरी बातें भी बताई जो आज हर माशरे में जन्म ले रही हैं। एक बात फरमाई कि हमारे हसद की बीमारी है, हसद की बीमारी है, आपस का तोड़ है। उम्मत का इत्तेहाद बहुत बड़ी अल्लाह तबारक व ताला की नियामत है। अल्लाह तबारक व ताला की ताकत के बाद सबसे बड़ी तो सबसे बड़ी ताकत उम्मत का इत्तेहाद है। हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह फरमाया करते थे उम्मत में अगर इज्तिमाईयत नहीं है, उम्मत चाहे कितना भी जिक्र कर ले, कुरान की तिलावत कर ले, पूरी रात अल्लाह के सामने जागने वाला बन जाए और कुरान की तिलावत अल्लाह के अर्श को पहुंच जाए,
अल्लाह का जिक्र करते करते अल्लाह का जिक्र अल्लाह के अर्श तक पहुंच जाए, लेकिन अगर आपस में इत्तिफाक नहीं है तो कभी भी अल्लाह की मदद जमीनों पर नहीं उतरेगी। अल्लाह तबारक व तआला की बताकत के बाद सबसे बड़ी ताकत आपस की इज्तिमाईयत है। छोटी छोटी बातों पर सब्र करना, छोटी छोटी बातों पर माफ करना, यह तो मुसलमान का शेवा है। अल-मुमिनु यगलफ व युगलफ, ईमान वाला मोहब्बत करता है, ईमान वाले से मोहब्बत की जाती है। वला खैर फी मन ला यगलफ वला युगलफ, उस आदमी में कोई खैर नहीं जो किसी के साथ मोहब्बत न करे और उसके साथ कोई मोहब्बत न करे। ईमान वाला भोला होता है, ईमान वाला वो होता है जिसके दिल में क्या हो, जिसका दिल बिल्कुल पाक हो। काबिल मुसलमान की निशानी बतलाई, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, के कामिल मुसलमान वो हैं कि जिसकी जबान से, जिसके हाथ से उम्मत सही सालिम रहे, किसी को तकलीफ ना पहुंचे। ये जुबानन जुबान, एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ के आप जा रहे थे, रास्ते में मदीना मुनव्वरा के नौजवान सहाबी उकबा इब्ने आमिर की मुलाकात हुई। उकबा इब्ने आमिर ने कहा, या रसूल अल्लाह, कोई अमल मुझे बता दीजिए जिस अमल की बरकत से मुझे दुनिया के अंदर भी नजात मिले और आखिरत के अंदर भी नजात मिले। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने तीन बातें बताई। पहली बात आपने फताई, पहले कुफ लिसानक, उकबा अपनी जबान को काबू में रखा करो। अमलिक अलैक लिसानक, अपनी जुबान को काबू में रखा करो। ये जुबान फूल भी है और ये जहर भी है, ये शहद भी है, ये तिरियाक भी है, ये मोहब्बत भी है और ये नफरत भी है। जब जुबान मोहब्बत के साथ चलती है, खानदान आबाद हो जाते हैं, मुआशरा आबाद हो जाता है, मदरसे का निज़ाम सही सालिम हो जाता है। ये जुबान जब कड़वी बन जाती है, जब सख्त बन जाती है, तो मेरे भाइयों संगे मरमर के मकान भी कांटेदार सहरा बन जाते हैं, और घरों में चिखने की और चिल्लाने की आवाज़ शुरू हो जाती हैं, और दिलों में इंतकाम का जज्बा पैदा हो जाता है और इज्जत नीलाम हो जाती है। तो पहली बात फरमाई आपस का इत्तेहाद, और इत्तेहाद जो पैदा होता है वो तवाज़ु से पैदा होता है, तकब्बुर से कभी इत्तेहाद पैदा नहीं होगा। इसे फरमा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने, अगर कोई इंसान ये चाहे, कोई इंसान जमीन पर चलती हुई जिंदा लाश को देखना चाहे, तबू अबू कुहाफा के बेटे अबू बकर को देख ले। जिंदगी में कितनी आजिजी थी, कितनी सादगी थी। अरहम उम्मती बि उम्मती अबू बकर, मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा रहम करने वाले, नरमी करने वाले अबू बकर हैं। तकब्बुर तो बड़ी खतरनाक चीज है। मेरे नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हदीस कुस्सी में, अल किबरिया गुरीदागी वल अजमत इजारी, तकब्बुर तो मेरी चादर है और अजमत तो मेरा कपड़ा है। फमन्ना ज़अतनी मिन गुशैगन अदखलतुहु फिन्नारी वला उबाली, रवाहुल बुखारी, कि जो भी मेरी चादर को खींचेगा मैं उसको जहन्नम के हवाले करूंगा, उसके मुझे कोई परवाह नहीं। जिंदगी मेरे भाइयों सादगी में गुजारो, दुनिया में चंद दिन के हम मेहमान हैं। वला तमशिफिल अर्द मराहा, इन्नका लन तखरिकल अर्द वलन तबलुगल जिबाल तूला। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में नेक बंदों के सिफात बयान किए हैं, और अल्लाह ने गुनेगार बंदों की, अल्लाह के नाफरमान बंदों की भी अयूब को बयान किए हैं कि जमीन में अकड़ कर मत चलो, जमीन में आजीजी के साथ चलो, जमीन में तवाजु के साथ चलो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि की वसम में कितनी नरमी थी, मेरे नबी की जिंदगी में कितना सब्र था। आपने कभी किसी को बुरा ना बोला, आपने किसी को कभी गलत नहीं बोला। अनस इब्ने मालिक फरमाते रजी अल्लाह तआला अन्हु कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की 10 साल खिदमत की है, 10 साल खिदमत की, लेकिन 10 साल की खिदमत में हुजूर ने मुझे कभी कुछ न बोला, कुछ न बोला। एक मरतबा अल्लाह के नबी ने मुझे कोई काम बताया तो मैं काम करने जा रहा था, रास्ते में कोई खेल चल रहा था तो मैं खेल को देखने के लिए खड़ा हो गया। बहुत वक्त हो चुका, यहाँ तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मुझे तलाश करने निकले तो मुझे रास्ते में देख लिया, लेकिन आपने मुझे न डांटा न मुझे बुरा भला कहा, बल्कि मुझे दोबारा काम बताया, बेटा ये काम करना है। एक बार अनस इब्ने मालिक की वालिदा ने, अनस इब्ने मालिक की वालिदा ने अंगूर का खोशा दिया, अंगूर का खोशा, कि जाओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को हदिया देकर आओ, हदिया देकर आओ।
अनस इब्ने मालिक फरमाते कि मैं रास्ते में चलता गया, अब बच्चे थे, बच्चे छोटी उम्र थी, कि मैंने देखा कि अंगूर मीठी है या खट्टी, चख तो लूं। यूं करके एक दाना खाया कि ये दाना तो खट्टा है, दूसरा खाया कि दूसरा तो मीठा है, यूं करके पूरी अंगूर खा गया। और अल्लाह के नबी के पास तो मैं गया ही नहीं। उम्मे सुलेम ने कुछ मुद्दत के बाद अनस इब्ने मालिक की वालिदा ने कहा, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, मेरा बेटा अनस आपकी खिदमत में अंगूर का खोशा लाया था, तो अंगूर कैसी थी, खट्टी थी कि या मीठी थी? अब आपके पास तो अंगूर पहुंची भी नहीं थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन अनस बिन मालिक फरमाते हैं, जब भी अल्लाह के नबी मुझे मिलते थे न, तो मुस्कुराते यूं कहते मेरा कान पकड़कर, अनस अंगूर खट्टी थी कि या मीठी थी? ए मेरे नबी के अखलाक अपने शागिर्दों के साथ, ए मेरे नबी के अखलाक अपने खादिम के साथ। अल्लाह के नबी की ज़िंदगी में सब्र बहुत था, आजीज़ी बहुत थी। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाजिल हुई, या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुमिल लैल इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इन्क़ुस मिन्हु क़लीला, तो आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम और सहाबा की जमात पूरी पूरी रात अल्लाह के सामने खड़ी होती थी, मुनाजात करती थी। इबादत में एतिदाल मतलूब है, इबादत में कसरत मतलूब नहीं है, एतिदाल मतलूब है। अल्लाह ने फौरन मेरे नबी पर ब्रेक लगाई और ये आयत नाजिल की, ताहा मा अनजलना अलैकल कुरआन लितश्का इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा। एक रिवायत के मुताबिक ताहा अल्लाह के नबी का नाम है। ए ताहा, हमने आप पर कुरान करीम को इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मशक्क़त में पड़ जावे, आपको तकलीफ हो जावे। जब मेरे नबी ने तबलीग में जोर लगाया, तबलीग में जोर लगाया, तो अल्लाह ने कलामुल्ला की आयत नाजिल फरमाई, लअल्लक बाखिउ नफ्सक अल्ला यकूनु मुमिनीन। नबी तबलीग तो कर, इतनी न कर कि अपनी जान का भी खतरा हो जाए। लअल्लक बाखिउ नफ्सक अल्ला यकूनु मुमिनीन, लअल्लक बाखिउ नफ्सक अला आसारिहिम इल्लम युमरु बिहादिल हदीथ असफा फला तदहब नफ्सक अलैहिम हसरात लस्त अलैहिम बिवकील लस्त अलैहिम बिमुसैतिर। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मेरे नबी को तसल्ली दी है, तबलीग तो कर नबी, इतनी न कर कि जान का भी खतरा हो जाए, जान का भी खतरा हो जाए। लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम में अखलाक की बारी आई, अखलाक की बारी आई, तो पहले परवरदिगार आलम ने मेरे नबी के अखलाक की कसम खाई, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिक बिमजनून व इन्नक लअजरन गैर ममनून व इन्नक लअला खुलुकिन अज़ीम। उस नून की कसम, उस कलम की कसम जो कलम लिखता है, मेरा नबी मजनून नहीं है। ए नबी, तेरे अखलाक अजीमा की कसम, व इन्नक लअला खुलुकिन अज़ीम। ए नबी, तेरे अखलाक अजीमा की कसम, लअला। अल्लाह ताला मेरे नबी को शाबाशी दे रहा है, नबी तेरे अखलाक अजीमा की कसम, मेरे नबी शाबाश। लेकिन कम करने का नहीं कहा, बल्कि और आगे बढ़ने का कहा, वख्फिज जनाहक लिमन तबअक मिनल मुमिनीन। नबी जी, ईमान वालों के सामने अपने परों को झुका दो। नबी, गालियों का जवाब फूलों से दो। बर्दाश्त करो, बर्दाश्त करो, बर्दाश्त करो। आह कर न लबू कोसी, इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, कदम आगे बढ़ाए जा, यानी जबान हाल से कह दे के तू सताए जा। नबी जी, आपको सब्र करना है। भयो, परिंदे के पर नहीं होते, इंसान के पर नहीं होते, पर तो परिंदे के होते हैं। नबी, अपने परों को झुका दो। ये कुरान करीम के तमसील हैं। जब परिंदा जब जख्मी हो जाता है, अपनी जबान हाल से यूं कहता है, अब मुझ में उड़ने की ताकत नहीं, अब तो मुझे जबा कर दे। नबी जी, लोगों की गालियां सुन सुन के अपने आप को जबा कर ले, अपने आप को जबा कर ले। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह अखलाक सिखा रहे हैं। बर्दाश्त करो, सब्र करो, बर्दाश्त करो, सब्र करो। बल्कि तकलीफ पहुंचाने वाले को कह दो, इधर आ सितमगर, हुनर आजमाए तो तीर आजमा, हम जिगर आजमाए। तकलीफ पहुंचाने वालों को बता दो, हम सब्र करेंगे, हम सब्र करेंगे। वस्बिर वमा सबरुक इल्ला बिल्ला वला तहजन अलैहिम वला तकुफी ज़ैक़िम मिम्मा यमकुरून इन्नल्लाह मअल्लदीन तक़ौ वल्लदीन हुम मुहसिनून। कितने प्यारे और अजीब अंदाज से परवरदिगार आलम मेरे नबी को बातें बता रहे हैं।
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو متقین کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ محسنین کے ساتھ ہے۔ نبی جی وہ لوگ مکر کرتے رہے، اپنے دل کو بڑا بنا کے زندگی گزارو۔ میرے بھائیو، فرمایا امت کی سب سے بڑی طاقت، یہ طاقت کی وجہ سے انسان کی دنیا کے اندر بھی نجات ہے کہ آپس میں امت متحد ہو جائے، ہمارے علماء کی جماعت میں آپس میں متحد رہے۔ علماء کا اتحاد بہت بڑی طاقت ہے۔ غلطی بھائیو ہر ایک سے ہوتی ہے، ہم غلطی کو چھپانے والے بنے۔ غلطی کس سے نہیں ہوتی، انسان سے غلطی ہوتی ہے، ہم غلطی کو چھپانے والے بنے۔ آج ایک ہی تھال میں کھلنے والے کھانے والے دو بھائی، ایک ہی ماں کی چھاتی کا دودھ پینے والے دو بھائی، دو بہنیں، چند پیسوں کی بنیاد پر، چند مال کی بنیاد پر، بھائی بھائی سے نہیں بولتا، بھائی بہن سے نہیں بولتا، بہن بھائی سے نہیں بولتی۔ گھر ٹوٹ چکا ہے، گھر کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ حالانکہ سرکار مدینہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراغ و انکار محقن، میں اس آدمی کو جنت کے بیچوں بیچ گھر دلانے کا ذمہ دار ہوں جو حق پر ہونے کے باوجود بھی جھگڑا چھوڑ دے، حق پر ہونے کے باوجود بھی جھگڑا چھوڑ دے۔ زندگی میں سادگی ہوگی، تواضع ہوگی، اللہ تعالیٰ امت میں اتحاد پیدا کرے گا۔ دوسری بات فرمائی شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے، اگر دنیا میں تم نجات چاہتے ہو اور آخرت میں نجات چاہتے ہو تو قرآن کریم کی تعلیم کو عام کیا جائے، قرآن کریم کی تعلیم کو عام کیا جائے، لفظاً بھی اور معنن بھی، کہ جگہ جگہ پر مکاتب کو کھولا جائے، جگہ جگہ پر مدارس کا نظام قائم کیا جائے، اور مسجدوں میں درس قرآن زندہ کیا جائے، کہ امت کا تعلق قرآن، یہ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے، یہ قرآن کریم دستور حیات ہیں، قرآن کریم ہمارا رہبر ہے، ہدل للمتقین، ہدل للعالمین، عالمین کے لیے ہدایت ہے۔ حضرت مولانا ابراہیم صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ علامہ جوزی فرمایا کرتے تھے، جب تم قرآن کریم کی تلاوت کرو تو اس نیت سے کرو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ قرآن کریم ہدایت کی کتاب ہے، تلاوت کرتے کرتے مجھے بھی اپنی ہدایت عطا فرما دے۔ اور یہ فرماتے تھے، حضرت علی فرماتے ہیں، جب میرے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں، کہ نماز پڑھنے والا پروردگار عالم سے چپکے چپکے باتیں کرتا ہے، المصلی یناجی ربہ، کہ نماز پڑھنے والا اپنے پروردگار سرگوشی کرتا ہے۔ لیکن جب میرے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ پروردگار عالم مجھ سے بات کرے تو میں قرآن کریم پڑھتا ہوں، کہ قرآن کریم پڑھتے وقت یہ نیت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے بات کرتا ہے۔ یہ قرآن کریم کی تعلیم کو زندہ کرنے کے لیے اتنی دیر تک آپ کو جگایا گیا، بچوں کے پروگرام کو سنایا گیا، علماء کرام کو دعوتیں دی گئی اور علماء کرام اتنی دیر تک بیٹھے رہے، یہ بہت بڑی نعمت مدارس اسلامیہ اور مکاتب قرآنیہ ہیں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو قدر کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ آج جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ایک کل وقت کے بہت بڑے اکابر بننے والے ہیں۔ اس لیے مدرسے میں تعلیم ہوتی ہے اور ایک تربیت ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کو تعلیم بھی دی اور صحابہ کرام کی تربیت بھی کی۔ اساتذہ کی محنتوں کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ماں باپ بھی اپنے بچوں کی دینی تربیت کرے۔ آج پہلے نمبر کے بچے کو انعام ملا، دوسرے نمبر کے بچے کو انعام ملا، تیسرے نمبر کے بچے کو انعام ملا۔ الحمدللہ ہمارے مدرسہ دار ارقم کے تمام طلبہ کامیاب ہیں، لیکن ہر ایک کا ایک مقام ہوتا ہے۔ اتنے چھوٹے انعام پر بچے کے چہرے پر کتنی خوشی تھی، بچی کے چہرے پر کتنی خوشی تھی، اساتذہ کے دلوں میں کتنی خوشی تھی، اور بچوں کے ماں باپ جو کب سے بیٹھے تھے، اپنے بیٹوں کا جب نام آیا، اس باپ کے دل پر کتنی خوشی کا عالم ہوگا جب کل قیامت کے میدان میں قرآن کریم پڑھنے والے کو جو انعام ملے گا، اور قرآن کریم کے پڑھانے والے کو جو اللہ کی طرف سے جو نعمت ملے گی، ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ عطا اللہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان والو، میں نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنایا کہ سرسر کو سناتا تو سبا بن جاتی، پہاڑوں کو سناتا تو موم ہو جاتے، سمندروں کو سناتا ان کی طغیانی رک جاتی، میں دریاؤں کو سناتا ان کے طوفان تھم جاتے۔ پتہ نہیں تم کی چیز سے بنے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل لگی ہے کہ پتھر بھی خدا کے خوف سے روتا ہے
और पत्थरों के अंदर भी चश्मे जारी हो जाते हैं। लेकिन मेरे भाइयो, गुना करते करते करते, गुना करते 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 मेरा और आपका दिल सख्त बन चुका है। अशद्दु कसवतम मिनल हिजारा, पत्थरों से भी ज्यादा सख्त हो चुका है। कि कुरान करीम के सुनने के बाद भी, कुरान करीम की तिलावत के बाद भी हमारे दिल पर असर नहीं होता। 2 साल के पहले, लॉकडाउन के पहले, एक अंथारिया खानका में बैठा हुआ था हमारे हजरत मौना कमरुज़्ज़मान साहब इलाहाबादी दामत बरकातुहुल आलिया, अल्लाह पाक उनकी बुजुर्गी को कबूल करे, शेख तरीकत हैं, अल्लाह ताला उनके इल्म में, इखलास में बरकतियाँ अता फरमावे, तंदुरुस्ती अता फरमावे। साउथ अफ्रीका डरबन से एक मौलाना आए थे, वो मौलाना बैठे बैठे कुरान की तिलावत कर रहे थे और इस वक्त ये आयत पर पहुँचे, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूर रहीम, मेरे बंदों को बता दो मैं मगफिरत करने वाला रब हूँ, मैं रहम करने वाला रब हूँ। इस आयत को बार बार पढ़ रहे, मज़े ले लेकर पढ़ रहे हैं। जिसको कुरान से ताल्लुक़ हो जाता है उसका पेट कभी कुरान की तिलावत से नहीं भरता। उस्मान ज़िन्नूरे रज़ी अल्लाह तआला कुरान पढ़ते पढ़ते उनके कुरान के पत्ते फट चुके थे, कुरान पुराना हो चुका था। अरे इकरमा रजी अल्लाह तआला जब कलाम पाक की तिलावत करते यूँ फरमाते, हादा कलामु रब्बी, हादा कलामु रब्बी, ये तो मेरे परवरदिगार का कलाम है, ये तो मेरे परवरदिगार का कलाम है। ये नौजवानों का मजमा बैठा है, जब गलत कोई मैसेज आता है जिसका ताल्लुक गलत होता है, चैटिंग करता है, किसी महबूबा का मैसेज आता है, उसका लेटर आता है, उसकी कोई लिखी हुई बात होती है, जब दिल में गलत निस्बत होती है, बार बार मैसेज को पढ़ता है, मोहब्बत से पढ़ता है, उसको सेव करके रखता है, ये तो मेरी महबूबा का ख़त है। कुरान करीम तो अल्लाह ताला का कलाम है, हमें कभी कुरान के अल्फाज तो सुने हैं, कुरान करीम तो गहरा समंदर है। अब्दुल मसूद फरमाया करते थे, कुरान करीम तो गहरा समंदर है, निकालने वाले चाहिए, उसमें कितनी अल्लाह तबारक व ताला की किबराई है, कितने ज़बरदस्त अल्लाह तबारक व ताला के उलूम हैं, इंसान कभी तसव्वुर नहीं कर सकता। इसलिए मेरे भाइयों, हम अपने आप को अल्लाह की नाफरमानी से बचावे। रमज़ान का मुबारक महीना आ रहा है, रमज़ान को कुरान करीम के साथ बड़ी निस्बत है, कुरान करीम हमारी ज़िंदगी का मकसद बन जाए, हमारी ज़िंदगी का मकसद बन जाए। मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मैं गया मुल्क शाम, जब मुझे वहाँ मुहाजरा के लिए मुझे वहाँ बुलाया गया, तो वे एक बहुत बड़े आलिम एक मस्जिद में फजर के बाद कुरान करीम की तफसीर करते थे, और इतना बड़ा मजमा फजर की नमाज के बाद छोटी सी मस्जिद में कि उनकी आवाज़ मस्जिद के बाहर तक नहीं पहुँचती थी। लोग चटाइयों पर बैठते थे और चटाइयों पर बैठे बैठे हिचकियाँ मार कर रोते थे, तो उनके एक शागिर्द ने कहा, हजरत मैं भी तो तफसीर करता हूँ, बल्कि मैं तो निकात बताता हूँ, मैं तो मसाइल को मुस्तम्बत करके उम्मत के सामने मसाइल को खोलता हूँ, लेकिन हमारे मजमे में वो असर नहीं, आपकी तो आवाज़ में इतना, आपकी तो आवाज़ भी पस्त है, आपकी बात, आपकी आवाज़ बाहर तक भी नहीं पहुँचती, लेकिन क्या है कि मजमा चीखे मार कर रो रहा है। तो फरमाए, बेटे तो इधर हाँ, तो मेरे पास पड़ा हुआ से मैं तुझे एक बात काम की बताता हूँ कि तू मेरा शागिर्द है, से बताता हूँ, मैं कुरान करीम की दरस की मकबूलियत के लिए रोजाना तहज्जुद में 10 पारों की तिलावत करता हूँ। खुदा करे मुझे और आपको कुरान से मुनासिबत पैदा हो जाए। आज भी कितने हुफाज हैं जो दिन में 10-10 पारे पढ़ते हैं, 3-3 पारे पढ़ते हैं। कुरान अल्लाह ताला का कलाम है, दिल की रग रग में कुरान करीम की मोहब्बत पैदा हो जाए। आज हर घर बिजली के कुमकुमों से रोशन है, पर दिल काली रात से ज्यादा तारीक है। मस्नुई कह कहे गूंजते हैं, पर दिल खून के आंसू रोता है। चेहरे इनके चमकते हैं, पर दिल के अंदर वैरानी है। लिबास हमारे जर कबर कहे, पर दिल के अंदर खाक आलूद है। ऊपर तो रंगों की बहार है, अंदर तो वैरानों के राज हैं। ऊपर तो खुशियों के सामान हैं, अंदर तो बर्बादियों के गीत हैं। ऊपर से खुशहाल, अंदर से बदहाल, ये क्यों हो रहा है? दिल किसी और की मोहब्बत में चला जा चुका है, दिल अल्लाह की मोहब्बत से खाली हो चुका। कभी रातों की तहज्जुद नसीब नहीं हुई, कभी नमाज में अल्लाह का ताल्लुक न मिला। बायो, दिलों पर मेहनत करने की बड़ी ज़रूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी मेहनत का मैदान सहाबाए किराम के जिस्म को नहीं बनाया, अपनी मेहनत का मैदान सहाबाए किराम के दिल को बनाया। जब दिल बदल जाते हैं तो चेहरे भी बदल जाते हैं, इंसान की जिंदगियां बदल जाती हैं।
इसे मेरे भाइयों कुरान करीम की वही तिलावत करेगा। शेखुल हदीस माना जकरिया साहब रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह उन लोगों को कुरान करीम की पढ़ने की तौफीक नहीं देता जिनकी नजरें नापाक होती हैं, जो रात को खलबतों में गुनाहों के आदि होते हैं, खलबतों में बिस्तरों पर गुनाह करते हैं। अल्लाह को सब कुछ पता है क्या क्या मोबाइल में हो रहा है, क्या क्या हो रहा है। अल्लामा इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अपनी किताब एक वाक्या नकल किया है कि मैं एक मतबा हज के सफर में गया, मैंने एक नौजवान को देखा काबतुल्लाह का पर्दा पकड़ पकड़ के रो रहा है और एक ही दुआ करता है, या अल्लाह मेरा ईमान सलामत रखना, मेरा ईमान सलामत रखना, मेरा ईमान सलामत रखना। मुजदलिफा में ये दुआ, अरफा में ये दुआ, रमी जमरात में ये दुआ, मताब में ये दुआ, हर जगह पर यही दुआ कर रहा था। मैंने कहा बेटा ये दुआ तू क्यों करता है, ये तो वो जगह है तो जो मांगेगा वो कबूल हो जाएगी, ये तो मुस्तजाब, ये तो दुआ की कबूलियत के मकामात हैं, एक ही दुआ की रट क्यों लगा रहा है। कहा अल्लामा इब्ने जौजी मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं आपको जानता हूँ, आपका मकाम मेरे नज़दीक उस्ताद की तरह है, मेरे दोनों भाई थे, मेरे दोनों भाई थे और मेरे दोनों भाई मस्जिद नबवी के मुअज्जिन थे, हरमैन शरीफेन मक्कतुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में 20-20 साल तक अजाने दी हैं, अजाने दी हैं, 24 घंटों का वक्त मस्जिद में गुजरता था। क्या हुआ, दोनों साथ में बीमार हो गए, दोनों साथ में बीमार हो गए। तो बीमार होने के बाद उनका इलाज होता रहा लेकिन तबीयत ने साथ नहीं दिया, उनके इंतकाल का वक्त करीब आया तो मेरी वालिदा ने कहा कि दोनों की जिंदगी मस्जिद में गुजरी है, लो आखिर में उनके हाथ में कुरान पकड़ा दे ताकि कुरान करीम पढ़ते पढ़ते वो दुनिया से चले जावे। जैसे मेरे दोनों भाइयों के हाथ में मेरी अम्मा ने कुरान दिया, यूं करके दोनों ने कुरान करीम को फेंक दिया और उनकी मौत कलमे के बगैर आई। मस्जिद नबवी का मुअज्जिन, हरम शरीफ का मुअज्जिन बगैर कलमे के मौत आई है। तो मेरी माँ को मैंने पूछा, अम्मा बताओ क्या माजरा है, हमारे दोनों भाई तो मस्जिद के मुअज्जिन थे और मौत कलमे के बगैर आई है। कि बेटा मस्जिद के मुअज्जिन तो थे लेकिन जब भी घर में हमारे दोनों बेटे बैठते थे को वहाँ से लड़की गुजरती थी, वो ललचाई हुई निगाहों से लड़कियों को देखते थे, मौत के वक्त ये गुनाह उनके ईमान के सलब का जरिया बना है। अल्लाह ताला मुझे और आपको तन्हाइयों के गुनाहों से बचावे। हज़रत शेख़ुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब ने लिखा है कि तन्हाइयों के गुनाह मौत के वक्त कलमे को सलब कर लेते हैं, जबान से कलमा नहीं निकलता। इसे मेरे भाइयों अपनी खलबत पाक बनाओ, जिसकी खलबत पाक होगी उसकी मजलिस पाक होगी। रातों के अंधेरों में अल्लाह के सामने रोने वाले बनो। यअलम खाइनतल अयुन वमा तुख्फिस सुदूर, अल्लाह को सब कुछ पता है मैं क्या देखता हूँ, आंखों की खयानत को जानता है और आंख के देखने के बाद मेरे दिल में जो जज्बात उठते हैं, जज्बात गुनाहों के, अल्लाह तबारक व तआला को सब कुछ इल्म है। अल्लाह ताला की जात मेरे भाइयों बड़ी बारीक चीज को देखने वाली है। से लुकमान हकीम और बेटे को नसीहत फरमाई, या बुनैया इन्नहा इन तकु मिसकाल हब्बतिन मिन खरदल फतकुन फी सखरा औ फिस समावात औ फिल अर्द याति बिहल्लाह। ए मेरे प्यारे बेटे, अगर तू कोई नेकी करे पहाड़ों की चट्टानों पर, गुना करे पहाड़ों की चट्टानों पर या आसमान के किनारों पर या जमीन के तहखाने में नेकी करे या गुना करे, याति बिहल्लाह, अल्लाह उसको लोगों के सामने खोलेगा। रातों की खलवतों के तहज्जुद अल्लाह उम्मत के सामने लाएगा और खलवतों के गुनाह अल्लाह उम्मत के सामने जाहिर करेगा। इन्नल्लाह लतीफुन खबीर, परवरदिगार आलम बड़ी बारीक बारीक चीज़ों को देखने वाला है। ये हमारे वीडियो कैमरे क्या बारीक बारीक चीज़ों को देखते होंगे, उससे ज्यादा अल्लाह का कैमरा मजबूत है। इन्ना रब्बक लबिल मिरसाद अलम यअलम बिअन्नल्लाह यरा, ये कुरान करीम की आयतें बताती हैं अल्लाह तबारक व ताला पर हमारा पहरा है। इसे मेरे भाइयों ये जलसों का मकसद ये होता है हम दिल में कुछ बातें लेकर जावे और अपनी ज़िंदगी को बदलने की कोशिश करें। जिंदगी मौत का भरोसा नहीं है, अरे मिट जाने वाली भी कोई सल्तनत होती है, डूब जाने वाला भी कोई उरूज होता है। जिस जिंदगी को मौत खा जाए वो भी कोई जिंदगी है,
जिस जवानी को बूढ़ापा खा ले वो भी कोई जवानी है, जिस माल पे फ़क्र का डर हो वो भी कोई माल है, जिन इज्जतों के पीछे जिल्लतें हों वो भी कोई इज्जत हैं, जिन मोहब्बतों के पीछे नफरतें हो वो भी कोई मोहब्बत हैं, जिन घरों को उजड़ जाना हो जहाँ मकड़ियों के जाले तन जाने हो, कुल बैतिन व इन ताल सलामतुहा, बड़े बड़े महल जाकर देखो तो सही आज वहाँ मकड़ियों के जाले हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं, जवान जवान लोग कब्रों के हवाले हो रहे हैं। भाइयो अल्लाह से तोबा करो, कुरान से अपना रिश्ता मजबूत करो, अहले इल्म की कदर करो, अहले जिक्र की कदर करो, अपने बच्चों को हुफाज़े किराम बनाओ, अपने बच्चों को आलिम दीन बनाओ, ये दुनिया चंद दिन का सामान है, व इन्नल आखिरत लहियल हयवान, असल जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है, दुनिया की डिग्रियाँ अल्हम्दुलिल्लाह दीनदारी के साथ बड़ी गनीमत हैं, असल जिंदगी अपनी आखिरत को बनाना है, इससे मेरे भाइयों मेरे नौजवानों अपनी एनर्जी को ख़त्म मत कर दो, एनर्जी ये कुव्वत, कितने नौजवान शादी की उम्र तक पहुंचने के पहले पहले अपनी जवानी को बर्बाद कर लेते हैं, कितने घर बर्बाद हो गए, कितनी बेटियों की इज्जत नीलाम हो गई, इस आंखों की हिफाजत करो, अल्लाह ताला की पकड़ खतरनाक आती है, नेकी का असर है गुना का असर है, नेकी का असर सुकून है, गुना का असर जिंदगी में सुकून नहीं है, जिंदगी में बेचैनी है, नेकी का असर अल्लाह बरकत देता है, जिंदगी में तंदुरुस्ती में इल्म अमल में रिस्क में अल्लाह नेकी से बरकत देता है और गुना करने से अल्लाह बरकत को छीन लेता है। मौलाना अशरफ अली थानी ने फरमाया, आखिरी बात कहता हूँ, वक्त ज़्यादा हो चुका है, तुमने तो खाना भी खाया होगा, हमारा तो खाना भी बाकी है। मौलाना अशरफ अली थानवी फरमाते हैं कि गुनाह की तीन सजाएं नकद मिलती है, गुनाह की तीन सजाएं हैं, एक का नाम है, एक सजा नकद मिलती है, कभी अल्लाह ताखिर करते हैं और कभी अल्लाह की खुफिया तदबीरें चलती हैं। नकद का मतलब ये होता है कि बंदे ने गुनाह किया फौरन अल्लाह ताला की पकड़ आएगी, मैं यअमल सुअन युज़ बिही वमन असा फअलैहा, कि बुराई करेगा फौरन पकड़ आएगी। हमारे कराची में 1962 में एक बहुत बड़ा मालदार कराची की चौक में अपने दोस्तों के सामने बैठा हुआ था, दोस्तों ने यूँ कहा, बहुत मंदी है, बहुत परेशानी है, उसने तकब्बुर से यूँ कहा, अरे तुम 24 घंटे ये बात करते हो, मंदी बहुत है, मेरे पास तो इतनी सारी मालो दौलत है कि मुझे टेंशन है कि माल कहाँ लगाऊँ, माल कहाँ लगाऊँ, मेरी 40 नस्लें तक मेरा माल खा सकती है। अल्लाह को तकब्बुर का जुमला पसंद नहीं है, इल्म अल्लाह की नेमत अल्लाह ने दिया, माल अल्लाह की नेमत माल अल्लाह ने दिया, मेरी और आपकी तरफ निस्बत नहीं हो सकती। अल्लाह तबारक व ताला की पकड़ आई, वो नौजवान बीमार हो गया, 6 महीने में दुनिया से अलविदा हो गया, बहुत माल था, जवान लड़का 18 साल का छोड़ा, उठती जवानी थी, बाप का साया सर से उठ चुका, जवानी थी, पैसे थे, अकाउंट भरे हुए थे, मालो दौलत की रेलपिल की वजह से शबाब और शराब मुब्तला हो गया, हसीन हसीन लड़कियों के पीछे लगता रहा, फिर लोगों ने कहा तू यहाँ इस मुल्क में क्यों पड़ा है, बेरून मुल्क में तू जा, वह हुस्न वहाँ शबाब पर होता है, वहाँ तो बड़ी उरियानियत है, बड़ी आज़ादी है, कल्बों में जाकर अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया, यहाँ तक कि उसको अपनी मिल्कियत बेचना शुरू किया, पैसे खत्म हो गए, बीमार हो गया, और अपनी घर के बेचने की बारी आई, जिस चौक पर उसके बाप ने यूं कहा था कि मैं माल कहां लगाऊं, उसी चौक पर उसका बेटा 3 साल के बाद भीख मांगा करता था। यह अल्लाह ताला की नकद सजा है, कभी अल्लाह तबारक व ताला गुना करने के बाद अल्लाह ताला सजा देता है, 3 साल तक कारोबार चला, फिर कारोबार फोल्ड हो गया, भाई जब अल्लाह ने नियामत दी थी, अब तूने नियामत की नाकदरी की, अब अल्लाह तेरी पकड़ कर रहा है, अब अल्लाह तेरी पकड़ कर रहा है। कभी कभी देखा होगा कि जब लड़के जवान हो जाते हैं तो लड़के माँ के साथ हो जाते हैं, जिस शोहर के बच्चे जिस बाप के लड़के माँ के साथ हो जावे और बीवी शोहर की मुखालिफ हो जावे और लड़के बीवी का माँ का साथ दे, उस नौजवान और उस इंसान की जिंदगी कैसी खतरनाक हो जाती है, ये भी अल्लाह ताला का निज़ाम होता है, ये भी अल्लाह ताला का निज़ाम होता है। और तीसरा मेरे भाइयों, अल्लाह की खुफिया तदबीर होती है, कभी कभी अल्लाह अचानक पकड़ लेता है, पकड़ देता है, पकड़ देता है, कोई दुकान में कोई इंसान चोरी करता है, चोरी सेठ को पता है कि नौकर चोरी करता है, फौरन नहीं पकड़ता, 100 रुपया निकाला, 200 निकाला, 300 निकाला, 1000 की नोट निकाली, फिर
क्यों नहीं पकड़ता, वो सबूत इकट्ठे कर रहा है, सबूत इकट्ठे कर रहा है कि फिर मैं उसको रंगे हाथ पकड़ूंगा। फिर जब वो पकड़ा जाता है, फिर पहले स्टोरी शुरू पहले से करता है, तो उन्हें 100 भी निकाले, 200 भी निकाले, फिर तमाम पैसे वसूल करके उसको दुकान से निकाल देता है। ये मत समझना मेरे भाइयों कि मैं गुना करता हूँ, अल्लाह को खबर नहीं है। हमारे गुनाह अल्लाह जमा कर रहा है, सबूत अल्लाह ताला ला रहा है। जिस दिन सबूत अल्लाह के पास तो है, उम्मत के सामने सबूत जब अल्लाह ताला खोलेगा, इज्जत नीलाम हो जाएगी मेरे भाइयों। इसलिए अल्लाह का डर पैदा करो। अबू दरदा रजी अल्लाह तआला ने अपने शागिर्दों को फरमाया, ए मेरे शागिर्दों की जमात, ऐसा कोई काम मत किया करो कि लोग तुमसे नफरत करें। फरमा, हजरत हम तो ऐसा कोई काम नहीं किया करते। फरमाया, जब तुम रात को खलबतों में घरों पर जाओ ना, तो बिस्तरों के गुना मत करो, बिस्तरों के गुना मत करो, खलबतों के गुना मत करो। जब कोई नौजवान अपने बिस्तर पर जाकर गुना करता है, वो ज़माना इंटरनेट का नहीं था, वो ज़माना मोबाइल का नहीं था, वो ज़माना नहीं था। माना अबुल हसन नदवी रहमतुल्लाह की मिसाल दी है कि कुछ लड़कियाँ कई जगह पर मौज करने गई, इंजॉय करने गई, एक लड़की को देखा कि खामोशी के साथ बैठी हुई है। पूछा, तू क्यों बैठी है? आ तो सब सहेलियां जमा हुई है इंजॉय करने के लिए, तू चुपचाप क्यों बैठी है? कि असल बात यह है कि मेरा छोटा सा बेटा घर पर है, गैस के पास वहां बैठा हुआ था, और माचिस की तिल्ली उसके हाथ में है। हो सकेगा अगर उसने गैस को जला दिया, छोटा सा बच्चा है, बंद करने नहीं आएगा तो मेरा पूरा का पूरा घर जल जाएगा, मैं उसके टेंशन में हूँ। मन अली अहमदी फरमाते हैं, मिसाल देकर समझाते हैं, एक माँ एक खुशी की जगह पर आई है, लेकिन उसको पता है मेरे बेटे के हाथ में माचिस की तिल्ली है, उसकी वजह से मेरा पूरा घर जल सकता है। आज हमने हमारे छोटे छोटे बच्चों के हाथ में और जवान लड़कियों के हाथ में बड़े बड़े मोबाइल पकड़ा दिए हैं। घर जलेगा तो नया घर बन सकता है, ईमान जल गया तो जहन्नम का रास्ता खुल चुका है। इसे मेरे भाइयों और मेरी मोहतरम दीनी माँ बहनों, अपने घर में तालीम के हल्के जिंदा करके, फजाइल की तालीम के जरिए, कुरान करीम की तिलावत के जरिए अपने घर के माहौल को नूरानी बनाओ। ईमान बनेगा तो आमाल बनेंगे, आमाल बनेंगे तो अखलाक बनेंगे, अखलाक बनेंगे तो मुआशरा पाकिजा बनेगा। मौलाना उमर साहब पालमपुरी फरमाते थे, अगर हमने अपने घरों में तालीम के हल्के न लगाए तो घर पर रहते हुए भी बेघर हो जाएंगे। इसके लिए जरूरी मेरे भाइयों, 12:15 बज चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चों ने अच्छे प्रोग्राम पेश किए, हमारी असातिज़ा ने बड़ी मेहनतें की। अल्लाह ताला आपकी मेहनत को कबूल फरमावे, बच्चों को मज़ीद तरक्की अता फरमावे। जितने भी हमारे मांगरोल में जितने मदारिस चल लगे हैं, हमारी गुजरात में और पूरे आलम में जहाँ जहाँ भी मकातीब और मदारिस और जामिया चल लगे हैं, अल्लाह ताला बरकतें अता फरमावे। काम करने वालों में इज्तिमाईयत इखलास पैदा फरमावे, मदरसों को तरक्की अता फरमावे, और दुश्मनों के शर से हमारे मदारिस इस्लामिया की, मकातिब कुराना की, इल्म की, दाव तबलीग की, मेहनत की, खानकाओं की, हमारे बुजुर्गों की, अल्लाह